अलग करना, साफ और शुष्क फोन नोबडी जानता है। जो पोर्टेबल फोन पर सोडा गिरा दिया, लेकिन अब बटन सभी को गम्ड कर रहे हैं और आप इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। आप फोन पिक्चर एक नया एक खरीद करने के लिए हो सकता है, लेकिन पहले यहाँ कैसे एक फोन को साफ और शायद रिसाइकलिंग सेंटर से इसे बचाने के लिए है। बैटरी और किसी भी शिकंजा हटाए। बैटरी डिब्बे के अंदर एक साथ मामले पकड़े, अन्य शिकंजा के लिए भी चेक करें और उन्हें हटाने के लिए तब मामला खुला निहार न करने के लिए एक चाकू मक्खन का उपयोग करें। पूरे सर्किट बोर्ड और सिलिकॉन पुश बटन निकाले। स्पीकर, माइक्रोफोन, ईयरपीस और डक्ट टेप के साथ किसी भी यांत्रिक स्विच कवर उन्हें सूखा रखने के लिए। फिर पानी, डिशवॉशिंग डिटर्जेंट समाधान और एक नरम टूथब्रश। फोटो 1 के साथ सभी भागों को साफ एक बार जब आप क्रड बंद मिलता है। गुनगुने पानी के नल के साथ शागुंकुल्ला संपीड़ित हवा। 2 फोटो के साथ अतिरिक्त पानी बंदुड़ा टेप निकालने और सर्किट बोर्ड की दुकान है और कुछ दिनों के लिए चावल का एक बैग में बटन पुश। फिर पुनः और एक फोन बनाने का प्रयास करें। फोन की सफाई से काम किया है तो आप बस अपने आप को कुछ रुपये बचा लिया, यदि नहीं तो आप बस से बाहर एक छोटे से समय कर रहे हैं।